अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे अल्लाह ताला की रहमत और करम से। आज मैं बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। जिन लोगों का मौसम चेंज होने से सांस उलटता है, सांस बहुत ज़्यादा ख़राब होता है, खांसी स्टार्ट हो जाती है, चाहे वो बड़े हैं चाहे वो छोटे हैं, सबके लिए बड़ों के लिए आपने क्या करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने ये 7 सब्ज़ इलायचियाँ ली हैं। आप 3 का भी बना सकते हैं, 2 का भी बना सकते हैं, क्योंकि मुझे ज़्यादा चाहिए थी। माशाल्लाह से मेरे हस्बैंड को फ़र्क था तो मैंने कहा मैं आपके साथ ये शेयर करूं। उनका बहुत बुरा हाल था, सांस उल्टता था, तो दोबारा जब सांस आता था तो सेकंड लगते थे। तो ये माशाल्लाह से जब से वो उन्होंने 2 से 3 बार खाया है तो बहुत सुकून हुआ है। तो मैंने कहा मैं आपके साथ ये सदका जारिया समझ के शेयर करूं। मैंने 7 सब्ज़ इलायचियाँ ली हैं और साथ ही मैंने लौंग ली हैं। ठीक है, इनको हमने गर्म कर लेना है। इतना गर्म करना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इतना गर्म करना है कि इलायची भी फूल जाए और लौंग भी फूल जाए। ठीक है, उसके बाद जब ये गर्म हो जाए उसके बाद हमने इसको हावन दस्ते में कूट लेना है। साथ साथ हम काम करते जाते हैं। गैस का बहुत ज़्यादा इशू है जिसकी वजह से सिलेंडर यूज़ करना पड़ता है, और सिलेंडर को संभालना मुझे तो वैसे भी बड़ा मुश्किल लगता है, सिलेंडर पे काम करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें आप, इलायची और लौंग देखें फूल रहे हैं। देखें कैमरे में आपको नज़र आ रहा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको मैं चम्मच नहीं लगा रही, ये जितना अच्छी तरह से फूलेगा क्या होगा, ये अच्छी तरह से ना पीसा जाएगा। आप देखें लौंग भी देखें माशाल्लाह से कितने फूल गए हैं। ये देखें जी, माशाल्लाह माशाल्लाह आप देख रहे होंगे। ये देखें जी, इलायची का साइज़ चेक करें आप। ठीक है, लौंग भी आप देखें काफ़ी फूल चुके हैं। अब हम बंद कर देंगे अपने सिलेंडर को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिलेंडर कर देंगे पीछे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये देखें, कैमरे में शायद आपको दिखाई दे रहा हो कितनी जल्दी से। ये देखें, इसको अच्छी तरह से आपने पीस लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें जी, चाहे तो आप अपने बच्चों को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्र है मेरी शेल्फ साफ़ है। ये देखें, चाहे तो आप इसी तरह से ही, छोटी छोटी बातें होती रहती हैं, परेशान नहीं होते। ये चाहे तो आप इसी तरह से चुटकी अपने बच्चों को खिला दें, नहीं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहीं तो आप इसमें शहद मिक्स कर लें। ये देखें जी, मैंने शहद इसमें मिक्स कर दिया। ठीक है, आप देखिए मैं इसमें चम्मच नहीं लगा रही, आपने इसको उंगली की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेना। ये देखें जी, ठीक है। चाहे तो आप शहद ना भी डालें, और शहद डाल भी लेंगे तो
कोई हर्ज नहीं। मैंने इस तरह की डिब्बियाँ मेरे पास मौजूद हैं। मैंने पहले भी एक डिब्बी बनाई थी और अब भी मैंने ये डिब्बी इस तरह से बना ली। ठीक है, ये आप बना के और यकीन करें आप खाएं, जिनको खांसी नहीं रुक रही तो आप लाजमी मुझे दुआएं देंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि आपको मेरी हर आने वाली नई वीडियो मिलती रहे, और ये लाजमी दूसरों के साथ शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करते जाइएगा।